अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू गुजरांवाला रैबिट फार्म ऑफ पाकिस्तान। तो ये है जी माशाल्लाह जी, हमने एक सियालकोट में ब्रांच लगाई है। ये हमारे बहुत ही प्यारे भाई हैं, बिशरत भाई। तो ये लेके आए थे, तो हमने इधर इनकी सेटिंग वेटिंग भी खुद करवाई है अपनी ज़िम्मेदारी के साथ, क्योंकि ये बिल्कुल ही नए थे, इनको नहीं पता इतना। तो ये माशाल्लाह जी बहुत ही अच्छे तरीके से दिल लगा के मेहनत कर रहे हैं। अल्लाह ताला इनकी मेहनत में बरकत भी डाले। तो ये अब इनको दे रहे हैं जी इनका खाना वाना, जो भी सिलसिला है इसका। तो आज मुझे इन्होंने बुलाया था विज़िट के लिए, तो मैं खुद आया हूँ विज़िट करने के लिए। कुछ माल की इन्होंने क्रॉसिंग वगैरह भी करवानी थी, तो वो तो खैर मेरे आने से पहले ही इन्होंने प्रोसेस अपना क्लियर कर लिया हुआ था। तो बाकी मैंने आगे माल की हेल्थ देखी, तो माशाल्लाह बहुत ज़्यादा वेट अगेन किया हुआ है इन्होंने। तो बाकी ये वाटर का भी था सिलसिला, उसका मतलब भी इनको बताया कि ये वाला ये मेडिसिन देनी है हल्की फुल्की। तो हम आगे आपको ये बताएंगे कि ये जगह इनकी ना कम पड़ गई है जी। आज डेट है 1 सितंबर 2024। तो ये जहाँ माल पड़ा हुआ है, ये सियालकोट कुएं की इधर माल पड़ा हुआ है, ये सियालकोट कुएं की। अब हमारा इरादा है, हमारे पास मुर्गी फार्म है बहुत बड़ा, तो ये इरादा भाई साहब का बना है कि उधर हमने माल मतलब के रखना है। तो वो है बखापुर, सियालकोट रोड पे बखापुर। तो उधर इंशाल्लाह हम आपको कराएंगे, तो विज़िट करवाते हैं। तो ये मुर्गी फार्म है, तो माशाल्लाह ये कन्वर्ट कर रहे हैं खरगोश फार्मिंग के अंदर। ठीक है जी, ये देखें कहाँ तक आपकी नज़र जाती है। तो सारा सेट मुर्गी खाने का लगा हुआ है, मुर्गियाँ नहीं है इसके अंदर, माल ख़त्म कर दिया। तो ये देखें पूरी फिटिंग हुई है मुर्गी खाने की। तो ये चौधरी साहब माशाल्लाह जी खरगोश फार्मिंग की लाइन में आ रहे हैं, पहले भी इन्होंने माल ख़रीदा हुआ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह दोबारा भी ये ख्वाहिश कर रहे हैं। तो मैं आज आया हूँ विज़िट करने के लिए। ये देखें, मुझे तो अंदाज़ा ही नहीं होता ये कितने 100 फुट जगह है, काफ़ी लेंथ तक जाती है। 200 फुट ये इसकी लेंथ है, तकरीबन ये 30-40 फुट इसका ये फ्रंट है आगे। ये देखें, ये इधर भी पोर्शन है, मतलब ये गोदाम की शक्ल में है, इधर भी है। ठीक है जी। तो वो आगे अगर आपको नज़र आता हो, वो फ़ैन लगे हुए हैं हवा के लिए, जो एग्जॉस्ट फ़ैन होते हैं, या वो ब्लोअर भी, जो भी सिस्टम है, मतलब अंदर माल की कोई परेशानी ना बने। तो जिस जगह पे मैं खड़ा हूँ ना, मेरे पीछे से हवा इतनी ज़बरदस्त आ रही है कि इधर फ़ैन की ज़रूरत भी नहीं। मैं आपको विज़िट करवा देता हूँ। ये देखें माशाल्लाह, ये बिल्कुल मरी वाला माहौल बना हुआ है, बिल्कुल ठंडी ठंडी हवा आ रही है। ये देखें माशाल्लाह। ठीक है जी। तो ये मुर्गियों का जो वो उसका होता है सामान वगैरह, ये पड़ा हुआ है। अगर किसी दोस्त को ये मुर्गियों का सामान भी चाहिए, ये भी मिल जाएगा, ये भी फार सेल है। तो इस तरह जी मैं आप इधर से आपको व्यू दिखाता हूँ साइड वाला, ये साइड वाला जी, इस तरह जी माशाल्लाह देखें कितने दरख्त लगे हुए हैं। तो इधर ये अपना ना खरगोश फार्मिंग करना चाह रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये उम्मीद है कि इधर मामला जो होंगे बेहतर होंगे। तो ये इसका दरवाज़ा है, मैं अंदर से आपको व्यू दिखा रहा हूँ इसका। ये इस तरह ये साइड जा रही है। ठीक है जी। तो मैं बाहर से भी आपको दिखाता हूँ। ये देखें माशाल्लाह कितने कितने बड़े दरख्त हैं, ये सब खेत वगैरह पैलियाँ बनी हुई हैं, फसल लगी हुई है इसके अंदर माशाल्लाह। ये रैबिट फार्मिंग होगी, तो अल्लाह ताला इनको कामयाब करे। तो ये हैं जी हमारे चौधरी साहब ये हैं जी, इन्होंने हाथ ला दिया। ठीक है जी माशाल्लाह। इधर कैमरा वाला कैमरे का सिस्टम भी लगाएंगे, तो माल की भी खबर रहती है, घर भी हो तो फिर भी साथ ही इधर हमारा डेरा है। हो सकता है मैं जाते हुए आपको डेरा भी दिखाऊं जी। माशाल्लाह जी ये चौधरी नसीर साहब का डेरा जी है। ये सारा माशाल्लाह जी इधर इनका डेरेदारी है। तो साथ ही इनका
वो फार्म बनेगा इंशाल्लाह, अगर अल्लाह को मंजूर हुआ तो। प्लानिंग तो यही है। तो इसके आगे वो भैंसें वगैरह भी रखी हुई हैं अपना घर बच्चों का दूध शूध पीने के लिए। ये सारी शजरकारी है जी माशाल्लाह जी। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़।